ਜਿਹੜੇ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਵੋਟਰ ਹੈ, ਕੁਝ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ ਸਾਡੀ, ਉਹ ਵੀ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਕਹਿਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਚੁਣਾਵ ਲੜਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਵਿੱਚ, ਕੰਮਾਂ ਦੇ ਚੁਣਾਵ ਨਹੀਂ ਲੜੇ। ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਜਾਪਦਾ ਹੈ ਐਤਕਾ ਸਾਇਲੈਂਟ ਵੋਟ ਬਹੁਤ ਹੈਗੀ। कह रहे हैं मोदी जी का चर्चा घूम रहा है, राहुल गांधी जी का चर्चा घूम रहा है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजेंद्र दत्त और आप देख रहे हैं अर्थप्रकाश टीवी। दोस्तों, आज हम पहुंचे हैं सेक्टर 29 में और यहां पे पोलिंग बूथ पे हम जाके जानते हैं लोगों का रुझान कि वो क्या चाहते हैं, किसकी सरकार बनाना चाहते हैं, किस तरह रुझान जा रहा है लोगों का। आइए करते हैं लोगों से बात। दोस्तों, हम आपको मिलाने जा रहे हैं आज जो फर्स्ट वोटर है, जिसने आज पहली बार वोट की है, हमारा यूथ, हमारा युवा जो डिसाइड करेगा कि किसके हाथ देश की बागडोर संभालनी है, उनसे बात करते हैं। सिमरन जी, आप पहली बार वोट डाल रहे हैं? फर्स्ट टाइम वोट डाल रहे हैं। कैसा लगा आपको फर्स्ट टाइम वोट डालना? अच्छा लगा काफी। पहले तो हमारे दर्शकों को एक बार निशान जरूर दिखाएं अपने हाथ का। तो ये है हमारे देश का युवा जो राष्ट्र निर्माण में अपना योगदान दे रहा है। क्या लगता है किसको इस बार आपने चुनने का सोचा है, कौन इस बार सरकार बना सकता है? अच्छा मैम, आपको क्या लगता है कि अच्छा आप भी बदलाव चाहते हैं? भाई साहब सत श्रीकाल। की शुभ नाम अपना? सुखविंदर सिंह सर। सुखविंदर जी, तू चंडीगढ़ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਹੋ? ਬਿਲਕੁਲ ਸਰ, ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਹਾਂ। ਵੋਟ ਪਾਈ ਸਰ ਤੁਸੀਂ? ਸਰ ਬਿਲਕੁਲ, ਵੋਟ ਦਾ ਅਧਿਕਾਰ ਆਪਾਂ ਯੂਜ਼ ਕੀਤਾ, ਪੂਰਾ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੀਤਾ ਜੀ, ਸਾਡਾ ਅਧਿਕਾਰ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ, ਸਾਡੇ ਅਧਿਕਾਰ। ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਜਰਾ ਆਪਣਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਦਿਖਾ ਦਿਓ ਵੋਟ ਵਾਲਾ। ਸਰ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਆਹ ਦੇਖੋ ਜੀ, ਹੁਣੇ ਵੋਟ ਕਰਕੇ ਆਏ ਆ ਸਰ, ਔਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਾਂਗਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਅਧਿਕਾਰ ਮਿਲਿਆ, ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡਾ ਅਧਿਕਾਰ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਖੁਦ ਵੋਟ ਜ਼ਰੂਰ ਪਾਓ ਸਾਰੇ, ਪਲੀਜ਼ ਘਰਾਂ ਚੋਂ ਨਿਕਲੋ, ਸਾਡਾ ਅਧਿਕਾਰ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਚੁਣਨ ਦਾ ਰਾਈਟ ਹੈ। ਅੱਛੀ ਸਰਕਾਰ ਲੈ ਕੇ ਆਈਓ ਜੋ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਹਿੱਤ ਲਈ ਕੰਮ ਕਰੇ, ਦੇਸ਼ ਵਾਸੀਆਂ ਦੇ ਹਿੱਤ ਲਈ ਕੰਮ ਕਰੇ, ਸਾਰਿਆਂ ਲਈ ਕੰਮ ਕਰੇ। ਸਰ, ਅੰਦਰ ਤੁਸੀਂ ਵੋਟ ਪਾਉਣ ਗਏ ਹੋ, ਗਰਮੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਤੇ ਅੰਦਰ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਹੈ? ਕੋਈ ਪਬਲਿਕ ਵਾਸਤੇ ਕਨਵੀਨੀਅੰਸ ਹੈ? ਸਰ, ਸਾਡੇ ਬੂਥ ਜਿਹੜਾ ਬਣਿਆ ਹੈਗਾ, ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਬੂਥ ਬਣਿਆ, ਸਮਾਰਟ ਬੂਥ ਸੀਗਾ ਸਾਡਾ, ਔਰ ਹੁਮ ਹੁਮਾ ਕੇ ਲੋਕ ਨਿਕਲੇ ਹੈ। ਚਲੋ, ਅੱਜ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਰੱਬ ਦੀ ਵੀ ਕਿਰਪਾ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਬੱਦਲਵਾਈ ਜੀ ਰਹੀ ਹੈ, ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਰਿਹਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ। ਬਾਕੀ ਵੋਟਰ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਰੁਝਾਨ ਹੈਗਾ, ਵੋਟ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਪਾ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਲੋਕ, ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਜਾਪਦਾ ਹੈ ਐਤਕਾ ਸਾਇਲੈਂਟ ਵੋਟ ਬਹੁਤ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਹਾਂ, ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਿਆ, ਮੇਰੇ ਅਸੈਸਮੈਂਟ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ। ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਬਾਕੀ ਦੇਖੋ ਜੀ, ਹਰ ਬੰਦੇ ਰਾਈਟ ਹੈ ਕਿ ਹਰ ਕਿੱਥੇ ਪਾ ਰਿਹਾ, ਕੌਣ ਕਿਵੇਂ, ਕੋਈ ਸ਼ੋਅ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਅਸੀਂ ਵੀ ਇਹ ਅਬਜ਼ਰਵ ਕੀਤਾ ਅੱਜ ਇਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਸਾਇਲੈਂਟ ਵੋਟਰ ਬੋਲ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸਾਇਲੈਂਟ ਵੋਟ ਤੋਂ ਸਰ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਮਤਲਬ? ਸਾਇਲੈਂਟ ਵੋਟਰ ਤੋਂ ਮਤਲਬ ਇਹ ਕਿ ਬਸ ਸਰ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨਾਲ, ਬਸ ਯਾਨੀ ਕਿ ਗੋਲ ਮੋਲ ਜਾ ਕੇ ਜਵਾਬ ਦੇ ਦਿੰਦੇ, ਨਹੀਂ ਸਰ ਆਪਾਂ ਦੇਖਾਂਗੇ ਜੀ, ਆ ਉਹ ਹੈ, ਲਟਰਮ ਸ਼ਟਰਮ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਖੁੱਲ ਕੇ ਬੰਦਾ ਆਉਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹਾਂਗੇ। ਮੇਰੇ ਕਹਿਣ ਦਾ ਭਾਵ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਕਲੀਅਰ, ਯੈਸ ਕਲੀਅਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਜਿਵੇਂ ਕਹਿੰਦਾ ਬਈ ਬੂਥ ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਬੰਦਾ ਬੰਦਾ ਖੜ ਜਾਂਦਾ ਜਾਂ ਕਿਵੇਂ ਆ ਜਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਕਿਸੇ ਨਾਲ, ਯੰਗ ਨੂੰ ਪੁੱਛੀਏ, ਯੰਗ ਵੀ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਦੇਖਾਂਗੇ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਵੀ ਅਜੇ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ 'ਚ ਹੈ ਕੀ ਕਰੀਏ ਕੀ ਨਹੀਂ ਕਰੀਏ, ਅਸੀਂ ਦੇਖਾਂਗੇ ਪਿਛਲੇ ਟਾਈਮ ਦਾ ਕੀ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਵੋਟਰ ਹੈ, ਕੁਝ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ ਸਾਡੀ, ਉਹ ਵੀ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਕਹਿਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਵੀ ਇਹ ਦੇਖ ਰਹੇ ਕਿ ਵੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜੀ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਔਰ ਪਿਛਲੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ। ਕੁਝ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ ਜੋ ਇਸ ਵੇਲੇ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਲੈ ਰਹੇ, ਵੈਲ ਐਜੂਕੇਟਿਡ ਬੱਚੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਸੋ ਮੈਂ ਉਸ ਬੇਸ ਤੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਹਜੇ ਕੁਝ ਵੀ ਯਾਨੀ ਕਲੈਰਿਟੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾ ਰਹੀ ਕਿ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਚੱਲੇਗਾ ਕੰਮ। ਫਿਰ ਵੀ ਕੀ ਰੁਝਾਨ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ, ਫਿਰ ਵੀ ਕਿੱਧਰ ਨੂੰ ਰੁਝਾਨ ਲੱਗਦਾ, ਕੁਝ ਹੋ ਸਕਦਾ ਜੀ? ਫਾਈਟ ਤਾਂ ਕਾਫੀ ਸਰ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਹਾਂਜੀ, ਪਰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਪਿਛਲੇ 10 ਸਾਲ ਦੀ ਜੋ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਕਿਰਨ ਖੇਰ ਜੀ ਤੋਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਨਾਰਾਜ਼ਗੀ ਹੈਗੀ ਲੋਕਾਂ ਦੀ। ਮੇ ਬੀ ਆਪਾਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਾਂਗੇ ਟੰਡਨ ਜੀ ਕੋਈ ਕਮਜ਼ੋਰ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਹੈਗੇ, ਬਹੁਤ ਪੁਰਾਣੇ ਸ਼ਹਿਰ ਵਾਸੀ ਹੈਗੇ, ਪਰ ਮੁਨੀਸ਼ ਜੀ ਵੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਫਾਈਟ ਦੇ ਰਹੇ ਹੈਗੇ, ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਫਾਈਟ ਦੇ ਕੇ ਚੱਲਣਗੇ ਵੀ। ਬਾਕੀ 4 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਸਰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਯਾਰ ਕੌਣ ਜਿੱਤ ਰਿਹਾ, ਕੌਣ ਹਾਰ ਰਿਹਾ, ਕਿਹਦੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣ ਰਹੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਇਹ ਕਹਾਂਗੇ ਸਰ, ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣੇ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਕੰਮ ਕਰੇ, ਦੇਸ਼ ਦੇ ਹਿੱਤ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰੇ, ਹੈਲਥ ਲਈ ਕੰਮ ਕਰੇ, ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਲਈ ਕੰਮ ਕਰੇ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਲਈ ਅੱਛਾ ਕੰਮ ਕਰੇ। ਬਸ ਇਹ ਧਰਮ ਦੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੋ ਕੇ ਸਰ, ਹਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਰਾਈਟ ਹੈ, ਹਰ ਕਿਸੇ, ਮੈਂ ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਤੋਂ ਹੈ, ਮੈਂ ਸਰ ਮੈਂ ਹਰ ਧਰਮ ਨੂੰ ਮੰਨਦਾ ਹੈ, ਹਰ ਧਰਮ ਦਾ ਆਪਣਾ ਸਤਿਕਾਰ ਹੈ, ਪਰ ਆਪਾਂ ਇਹ ਨਾ ਕਹੀਏ ਉਹ ਹਿੰਦੂ ਹੈ ਮੁਸਲਿਮ। ਪਲੀਜ਼, ਮੇਰੇ ਤਾਂ ਇਹੀ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈ, ਇਸ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੋ ਕੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਸਰ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ, ਥੈਂਕ ਯੂ। ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਆਪਕਾ? ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਕਲਪਨਾ ਹੈ। ਕਲਪਨਾ ਜੀ, ਆਪਨੇ ਵੋਟ ਡਾਲ ਦਿਆ? ਜੀ, ਮੈਨੇ ਅਭੀ ਵੋਟ ਕਾਸਟ ਕੀਆ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਕੀ ਲੱਗਤਾ ਹੈ ਆਪਕੋ ਕਿ ਇਸ ਵਾਰ ਕੌਣ ਸੀ ਸਰਕਾਰ ਆ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਕੌਣ ਜਿੱਤ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਸਰ ਦੇਖੀਏ, ਉਹ ਤਾਂ ਡਿਪੈਂਡ ਵੋਟ ਕੋਈ ਵੋਟ ਆਫ ਜੂਨ ਪੇ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਕੌਣ ਜਿੱਤੇਗਾ, ਬਟ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਬਤਾਉਂ ਕਿ ਮੈਨੇ ਬੀਜੇਪੀ ਨੂੰ ਹੀ ਵੋਟ ਕੀਆ ਇਸ ਵਾਰ ਵੀ, ਜੈਸਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਾਰਿਆ ਕੀਆ ਪਿਛਲੇ 5 ਸਾਲੋਂ ਮੇ, ਔਰ ਮੋਦੀ ਜੀ ਜਹਾਂ ਸੇ ਉੱਠ ਕੇ ਆਏ ਹੈ, ਜਿੱਥੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਦਲਾਵ ਕੀਆ ਹੈ, ਤਾਂ ਆਈ ਥਿੰਕ ਉਹ ਡਿਜ਼ਰਵ ਕਰਦੇ ਹੈ ਹਮਾਰੀ ਵੋਟ। ਸੋ ਆਈ ਵਿਲ ਲਾਈਕ ਆਈ ਹੈਵ ਕਾਸਟਡ ਮਾਈ ਵੋਟ ਫੋਰ ਬੀਜੇਪੀ।
और जानते हैं यहाँ के वोटर्स का क्या रुझान, क्या उनका इंटरेस्ट है, किस तरफ जा रहा है राम दरबार। भाई साहब नमस्कार, क्या नाम है आपका? राजू जी, वोट डाला है आप? पहले तो हमारे दर्शकों को आप अपनी शान दिखाएं, अपने मुद्दे का जो है ऊपर सामने आता है। अच्छा ये बताइए कि क्या लगता है इस बार चंडीगढ़ में कौन जीत सकता है? आप लोग क्या बताएंगे? चलो मजदूर भी हैं, बैठ के बातचीत तो करते हैं हम लोगों से, आस पड़ोस से पता तो चलता है ना कि कितना का नुकसान बन सकता है। क्या है मोदी जी का चर्चा जो राहुल गांधी जी का चर्चा जो है? नहीं वो तो दोनों अलग अलग है ना, मोदी जी और राहुल जी ज़्यादा तो मोदी जी ठीक है। इसके पीछे क्या कारण, आप कैसे कह सकते हैं कि इस बार यहाँ से संजय टंडन जीत सकते हैं? के पीछे जी मोदी की है जी सबसे बड़ी जो है। अच्छा जी टंडन जी के ठीक है जी। आपके यहाँ पार्षद कौन है, किस तरह कौन सी पार्टी है? वो है जी जाट आम आदमी की। अच्छा इसके बावजूद आप कहते हैं कि यहाँ पे सारा कराया होता जी, अब मोदी का है सबसे बड़ी, आज बेस्ट है जी मोदी जी, वो देश को इतना बड़ा यहाँ तक लेके चले गए। हमें ये नहीं है कि जी महंगाई है, तेल हो गया महंगा, सिलेंडर हो गया, कौन देता है आजकल 20,000 का फोन लेके घूम रहा हूँ मैं, गरीब थोड़ी ना जी ये बताओ। ठीक है जी, वो गरीब कहाँ से हो गया तो 20,000 आईफोन ले रहा है 50,000 के, वो कहाँ से गरीब हो गया? फिर कह देते हैं सिलेंडर महंगा हो गया, सब्जी महंगी, अरे मोदी थोड़ा महंगी करवा रहा है जी। ये बताओ मोदी तो देश चला रहा है, जब देश सेट हो जाएगा अपना भी महंगाई भी सस्ती हो जाएगी। ठीक है जी भाई साहब, महंगाई वोट डाल दी डालने जा रहा हूँ जी। अच्छा वोट डालने जा रहे हैं आप? ठीक है, ये देश के जागरूक नागरिक हैं जो राष्ट्र को बनाने में अपना अहम रोल अदा कर रहे हैं। भाई साहब क्या लगता है इस बार किस तरह की समीकरण बन सकते हैं, कौन भाजपा की सरकार आ रही है? उनका वोट प्रतिशत बहुत ज्यादा है, अगर हम उसको 70,000 पिछली बार था अगर उसको डाउन भी करें, पिछली बार आम पार्टी 10,000 वोट लेके कांग्रेस खाते में जाता भी है तब भी भाजपा के ऊपर होता है, तो कांग्रेस हमसे ज्यादा 3,000 वोट काट देगी, 4,000 से टंडे भी जीत जाएंगे। क्या लगता है इस बार किस तरह के समीकरण बन सकते हैं? देखो समीकरण का तो मैं अंदाजा नहीं बता सकता, मगर इतना जरूर कह सकता हूँ कि हमने बीजेपी को वोट दिया है और हमने कोई बिना जात पात या कोई धर्म का वो ले करके या कोई अपना रिश्तेदार या अपना संबंध देकर नहीं वोट दिया है, मैंने अपनी समझ से उचित जो आदमी मेरे को लगा उसका मैंने दिया था। आप चाहते हैं इस बार बीजेपी की फिर से सरकार बने? देखो ये तो खेल का मैदान है कि मैं किसी के लिए ये भी नहीं करूँगा कि वो हार जाए, मगर इतना जरूर है कि मैं अपने विचार से मेरी जहाँ तक समझ में सरकार से सरकार होती है कि जो जैसे बीजेपी में कार्यकर्ता हैं, पदाधिकारी हैं, नेता हैं, तो उनकी छवि कुछ है, वस्तुता अंदर से कैसे हो बाहर से वो इतने अच्छे हैं, बहुत ही अच्छे, और वही देश को चलाने के काबिल ये भी उसमें है। आपका नाम क्या है जी? मेरा नाम कंचन है। कंचन जी आप वोट डाला है? पहले तो आप हमारे दर्शकों को अपना निशान दिखाएं जरा। ये देखो जी मैं वोट डाल कर आई हूं। मुझे बड़ी खुशी हो रही है, मैं उनसे बात कर रहा हूं जो देश के एक जिसको कहते हैं बड़े ऐसे नागरिक हैं जिन्होंने अपनी जिम्मेवारी समझते हैं, अपने अधिकार का इस्तेमाल कर रहे हैं सही ढंग से। अच्छा क्या लग रहा है आपको इस बार कौन सी पार्टी जीत सकती है? इस बार जी वैसे तो कांग्रेस का ही है। अच्छा पहले भी हमारे एरिया में कांग्रेस ही जीती, अभी भी कांग्रेस ही है, आगे देखो कुछ भी हो सकता है जी। आपके हिसाब से कांग्रेस जीत रही है इस बार? तो भाई साहब आपको क्या लगता है कांग्रेस जीत रही? क्या नाम है भाई साहब आपका? आप वोट डाल रहे हैं तो कांग्रेस जीत रही है इस बार, तो आपको लगता है कि इस बार कांग्रेस जो है वो बहुमत ले जा सकती है? क्या नाम है सर आपका? रिजवान जी वोट डाल दिया आपने? सबसे पहले तो हमारे दर्शकों को एक बार आप वो निशान दिखाएं वोट का। देखिए ये जोश है, हर वर्ग में जोश है राष्ट्र बनाने के लिए, वोट डाला है सबने, वोट का अधिकार किया है। अच्छा ये बताइए इस पर चंडीगढ़ में क्या हो सकता है, किस तरह के समीकरण बन सकते हैं? 100% कांग्रेस की लहर और हमारे तिवारी जी, और जो 10 साल में बीजेपी ने पार्टी के लिए कॉलोनी के लिए किसी भी चंडीगढ़ किसी एरिए के लिए विकास का कोई काम नहीं करा, अब हमें उम्मीद है कि हमारे तिवारी जी इस काम को अच्छे
अच्छी तरीके से सिरे चढ़ाओ। ठीक है जी। दूसरा ये, अगर हमारी पार्टी जीत के आती है तो हमें उम्मीद है प्रियंका गांधी प्रधानमंत्री बनेंगे। तो ये भी बता दिया कि इंडिया गठबंधन अगर जीतता है तो उसके जो प्रधानमंत्री है वो कौन बन सकते हैं? भाई साहब सत श्री अकाल, की शुभ नाम जी अपना? बाबा जी इस बार नहीं, पहले तो वोट पाए वाह। देखो ये सिंह साहब ने जो आप कह सकते हैं साढ़े राष्ट्र में साढ़े देश में बनाने का बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि वोट साढ़ा अधिकार है तो सू वोट सारे पानी चाहिए है। की लगता है इस बार चंडीगढ़ के पार्टी जिस बदलाव का माहौल है? अच्छा जी, एक तरफा जित लग गया लोगों ने गल कर। अच्छा जी, अच्छा जी, भाई इस बार चेंज हो जाएगा, वो पिछले के कारण की हो सकते हैं? कारण कितने वाले एंड पूरे नहीं हो सके। अच्छा जी, चंडीगढ़ की गल ही नहीं होंगी जी, राष्ट्र चुनाव लड़ाए जा रहे हैं, चंडीगढ़ लेबर वर्कर हूँ, मुझे बताओ कि बीजेपी या कांग्रेस क्या दिया? बीजेपी तो आपने वोट किसको डाला है? मैं तो कांग्रेस की मुद्दा मेरा ये है, बदलाव करना चाहिए। बदलाव का रीजन क्या है आप मुझसे सवाल पूछ सकते हो? हाँ, बताइए बताइए सर, क्या रीजन है बदलाव का? मेरा रीजन ये है, हमारा विचार, हम 5 साल में लाते, हमने मोदी को 10 साल दिए, हमने बदलाव कर दिया। कांग्रेस में काम करेगी तो हम 5 साल में